हेलो दोस्तों, मैं विवेक आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं जूम्स क्लाउड्स ऐप्स के बारे में। जूम्स क्लाउड्स ऐप्स के बारे में देखिए, जूम्स क्लाउड्स ऐप में सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है ऑडियो का। सबसे पहले आप देखिए, इस समय लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है, सब कोई जो है ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर रहा है, ठीक है। इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है ऑडियो का। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ऑडियो का प्रॉब्लम जो है वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं 2 स्टेप में सबसे पहले क्या होता है कि ऑडियो का, सबसे पहले आप कोई लेक्चर ज्वाइन किए हैं तो उसमें आप इधर से कोई साउंड जो इधर से आप बोल रहे हैं तो उधर नहीं जा रहा है, ठीक है। चाहे उधर से आप कोई साउंड कोई बोल रहा है तो इधर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो चाहे कभी कभी क्या होता है कि आप लेक्चर ज्वाइन करते हैं, चाहे मीटिंग ज्वाइन करते हैं, तो कभी कभी आपके यहाँ आपके मोबाइल पर कॉल आ जाता है, ठीक है। कॉल आ जाने के कारण ही आपका ऑडियो जो है तो चला जाता है। ये भी एक प्रॉब्लम है। तो मैं इस वीडियो में आपको 2 स्टेप में जो बताने वाला हूँ ऑडियो का सलूशन, ठीक है, कि किस तरह ऑडियो का सलूशन किया जाए, ठीक है। तो चलिए, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी दबाना ना भूलें। तो बेल आइकन घंटी दबाने से आपको ये फ़ायदा होगा कि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो चलिए, तो वीडियो में आप शुरू से अंत तक बने रहिए। तो चलिए, मैं सबसे पहले चलता हूँ जूम्स क्लाउड्स ऐप में, और यहाँ पर देखिए जूम्स क्लाउड्स ऐप जो हो गया ओपन हो गया, ठीक है। सबसे पहले आपको कहाँ जाना है, सेटिंग्स में। देखिए क्या होता है कि कभी कभी हम लोग ऐप में कभी कभी हम लोग को प्रॉब्लम आता है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ऐप को क्या करते हैं, ऑन इंस्टॉल कर देते हैं। ऑन इंस्टॉल करके उसको फिर से डाउनलोड करते हैं। तो देखिए, इससे आपको कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। आपका इससे टाइम वेस्ट होगा, आपका MB जियान हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा आप गलती मत कीजिए, ठीक है। तो सब सिंपल सा आपको सेटिंग का ऑप्शन देता है। कोई भी आपको ऐप का प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, चाहे कोई एथी का इमेज का प्रॉब्लम आ रहा है, तो सबसे पहले आप सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में से आपका सोल्यूशन आएगा। तो चलिए, ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं लेते हुए सबसे पहले आपको कहाँ जाना है, मीटिंग में जाना है। मीटिंग में जाकर यहाँ से देखिए ऑटो पर जाना है, ठीक है। ऑटो दिया है, ऑटो कनेक्ट टू ऑडियो पर, ठीक है। ऑडियो में हमको अथी करना है, सोल्यूशन करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर कॉल ओवर इंटरनेट कर दीजिए, पहला स्टेप, ठीक है। अगर ऐसा भी कर रहे हैं, आप पहला स्टेप लागू कर रहे हैं तो अभी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं है, तो दूसरा स्टेप में आपका निश्चित 100% बता रहा हूँ मैं, दूसरा स्टेप में आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आपको यूट्यूब पर ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, दूसरा स्टेप, सबसे पहले आपको क्या करना है, मोबाइल को ऑफ़ कर देना है। देखिए, पावर ऑफ कर देना है, मैंने सिंपल लैंग्वेज में हम लोग जानते हैं स्विच ऑफ। मोबाइल को कर दिए, स्विच ऑफ कर दिए। स्विच ऑफ कर फिर से ओपन कीजिए। देखिए, स्विच ऑफ करने से क्या होता है कि मोबाइल जो होता है कि बहुत सा यूज हो जाने के बाद से वो फिर से रेस्ट में आ जाता है। जैसे हम लोग मनुष्य जो हो गया, ज़्यादा वर्क करता है तो उसके सोना भी ज़रूरी होता है। जो मनुष्य सो लेता है उसके बाद से उसका माइंड जो होता है फ्रेश हो जाता है। इस तरह भी है मोबाइल। तो कोई भी प्रॉब्लम आए तो मोबाइल को सेटिंग्स में जाइए, और उसके बाद से नहीं सॉल्व हो रहा है तो आप किस में जाइए, मोबाइल को ऑफ़ कर दीजिए। तो आई होप कि वीडियो आपको समझ में आया। वीडियो अगर समझ में आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी दबाना ना भूलिए, और कमेंट करना ना भूलिए। और चलिए, मिलते हैं न्यू वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।